अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अफरीदी ऑटो पार्ट्स, शमशानी रोड, जोहर टाउन, लाहौर। अच्छा जी, ये 2019 मॉडल की टोयोटा करोला ग्रैंडी है। इसका ये राइट साइड वाला साइड मिरर फ्री हो गया है। टोयोटा ग्रैंडी जो है अल्टस या ग्रैंडी, इसके साइड मिरर रिट्रैक्ट वाले होते हैं और पाकिस्तानी करोला में जो XLI GLI है इसमें सादे साइड मिरर आए हैं। तो इसकी रिट्रैक्ट वाली मोटर फ्री हो गई है, इसकी रिट्रैक्ट वाली मोटर रिप्लेस करेंगे और साइड मिरर खोलने का और रिट्रैक्ट मोटर फिट करने का मुकम्मल तरीका आपके साथ शेयर करेंगे। लॉन्ग वीडियो में काफ़ी अरसे के बाद डाल रहा हूँ, थोड़ी मसरूफियत की वजह से। तो कस्टमर की डिमांड थी कि लॉन्ग वीडियो आप स्क्रॉल कर देते हैं, स्पीड होती है उसकी ज़्यादा तो समझ नहीं आती, तो इसलिए अब मैं इसको स्लो स्पीड पे बना रहा हूँ ताकि कस्टमर को समझ भी आए कि इसका साइड मिरर का काम कैसे होता है। सबसे पहले हमने इसका ऊपर वाला कवर उतारा है। कवर उतारने के बाद हमने इसका अंदर वाला व्यू मिरर जो ग्लास है वो उतारा है। उसके बाद हमने बेस खोली है इसकी, और बेस खोलने के बाद अब हम ये रिट्रैक्ट वाली मोटर खोलेंगे। रिट्रैक्ट वाली मोटर के ऊपर 3 से 4 स्क्रू लगे होते हैं, तो वो खोलने के बाद फिर ये मोटर बाहर आ जाएगी और मोटर रिप्लेस करने का भी मुकम्मल तरीका आपके साथ शेयर करते हैं। ये इतना टेक्निकल काम नहीं है, अगर गौर से वीडियो को देखा जाए तो ये जो रिट्रैक्ट वाली मुकम्मल कंप्लीट मोटर है ये आप ख़ुद भी रिप्लेस कर सकते हैं, और अगर ख़ुद ना भी करें तो आपको आइडिया हो जाता है कि रिट्रैक्ट वाली मोटर कैसे होती है और उसकी रिप्लेसमेंट कैसे होती है, तो ताकि जब भी आप साइड मिरर का काम करवाएं तो आपको पता हो कि रिट्रैक्ट की मोटर कैसी होती है। हमारे पास साइड मिरर से रिलेटेड तमाम जापानीज़ और पाकिस्तानी गाड़ियों के साइड मिरर और साइड मिरर के पार्ट्स अवेलेबल होते हैं। ये रिट्रैक्ट वाली मोटर है जी कंप्लीट, और ये कंप्लीट मोटर है रिट्रैक्ट वाली, इसको हम रिप्लेस करेंगे। जो जापानीज़ गाड़ी हैं उनके रिट्रैक्ट मोटर के हम पार्ट्स भी रिप्लेस कर देते हैं, क्योंकि ज़्यादातर वो रिट्रैक्ट वाली मोटर एक्सपेंसिव होती है। तो ये चूँकि इतनी एक्सपेंसिव नहीं है जो करोला की मोटर है, इस वजह से ये मुकम्मल ही रिप्लेस होती है और इसके पार्ट्स अवेलेबल नहीं होते। ये मोटर जो हमने निकाली है इसमें से रिट्रैक्ट वाली जो फ्री हो गई है, और ये दूसरी मोटर है यूज़ में जेन्युइन जिसको काबली कहते हैं, ये अब इसमें इंस्टॉल करेंगे। साइड मिरर से रिलेटेड कोई भी इशू हो, हम साइड मिरर में से पार्ट्स निकाल के रिप्लेस कर देते हैं। जापानीज़ गाड़ियों के और पाकिस्तानी गाड़ियों के तो डेफिनेटली करते हैं, लेकिन जापानीज़ गाड़ियों के कोई भी पार्ट्स हो जो चाहिए होते हैं वो हम साइड मिरर से निकाल के और रिप्लेस कर देते हैं। यहाँ पे लाहौर में 99% ये ट्रेंड है कि जी साइड मिरर फिर बेकार हो जाता है, हमारा साइड मिरर नहीं दिखता, लिहाजा आपका जो भी पार्ट्स ख़राब है तो आपको पूरा साइड मिरर रिप्लेस करवाना पड़ेगा। और जब आप कंपनी में जाते हैं, टोयोटा हो, होंडा हो, किया हो, सुजुकी हो, तो वो साइड मिरर जब आपका थोड़ा सा भी डैमेज हो जाए तो वो मुकम्मल साइड मिरर रिप्लेस करते हैं, लेकिन हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करते। इवन के आपका छोटे से छोटा पार्ट्स हो वो भी हम रिप्लेस कर देते हैं, जिसकी वजह से साइड मिरर ऑपरेट नहीं होता, और उसको हम ऑपरेशनल कर देते हैं और छोटे से छोटा पार्ट्स भी हम चेंज कर देते हैं। ये साथ में मैं आपको गाइड भी कर रहा था और साथ में आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि मोटर इसकी रिप्लेस हो गई है। अब साइड मिरर को हम क्लोज़ करने की तरफ जा रहे हैं, और पूरा आपने देखा भी है और मज़ीद आप देख भी रहे हैं। तो मैं ये बता रहा था कि साइड मिरर का कोई भी पार्ट्स चाहिए हो तो वो हम इजीली रिप्लेस कर देते हैं, और जो मोटर्स एक्सपेंसिव होती है उनके फिर हमने पार्ट्स रखे होते हैं, जैसे उसके अंदर गिरारियाँ होती हैं, गिरारी भी हमारे पास होती है। मोटर साइड मिरर का जो रिट्रैक्ट वाली मोटर है उसके अंदर एक छोटी मोटर लगी होती है, वो भी हमारे पास अवेलेबल होती है। एक किट होती है वो भी हमारे पास अवेलेबल होती है, और एक इसका ऑटो फोल्डिंग लॉक होता है वो भी हमारे पास अवेलेबल होता है।
किया स्पोर्टेज का ज़्यादातर ऑटो फोल्डिंग लॉक टूट जाता है जब साइड मिरर हिट होता है या उसके अंदर वाली गिरारी ख़राब होती है। तो कोई भी इशू हो किसी भी साइड मिरर का, हम आसानी साइड मिरर के पार्ट्स रिप्लेस कर देते हैं। हमारे पास जेन्युइन कलर में हर गाड़ी के कवर भी अवेलेबल होते हैं, जेन्युइन ग्लास व्यू मिरर वो भी अवेलेबल होते हैं, जेन्युइन बेसें भी अवेलेबल होती हैं। इवन देन तमाम पार्ट्स हमारे पास जेन्युइन अवेलेबल होते हैं। और उसके अलावा चाइना के और कुछ जापानीज़ गाड़ियों के चाइना के भी आए हैं पार्ट्स साइड मिरर से रिलेटेड, तो वो हम कस्टमर को बता देते हैं। कुछ में लोकल भी आए हैं, तो वो कस्टमर की डिमांड पे होता है कि अगर वो लोकल कहते हैं तो हम लोकल डाल देते हैं, अगर वो चाइना का कहते हैं तो हम चाइना का डालते हैं, अगर जेन्युइन की डिमांड करे तो जेन्युइन डाल देते हैं। जेन्युइन सामान जितना भी है वो हमारे पास यूज़ में होता है, और चाइना का और जो लोकल है वो ब्रांड नहीं आता है। मेरी साइड मेरे तकरीबन आखिरी मराहल में ये बेस के स्क्रू लगा रहे हैं। उसके बाद ये ग्रिप लगाएंगे इसका साइड मिरर का। हम ये साइड मिरर की वायरिंग को बिल्कुल भी नहीं काटते। आप जिस किसी के पास भी जाएंगे और सबसे पहले ये साइड मिरर की वायरिंग काट देगा, बाद में टेपिंग करता है। तो हम जो है ये बिल्कुल भी नहीं काटते। हम ग्रिप टू ग्रिप इसका ग्रिप उतार लेते हैं आगे से। इस पर थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन यह है कि हम प्रोफेशनल तरीके से काम करते हैं और साइड मिरर को बिल्कुल प्रॉपर ग्रिप टू ग्रिप निकाल के और उसके बाद में ग्रिप लगा देते हैं। कोई साइड मिरर अगर जेन्युइन हो, पहले उसकी ग्रिप ना कटे हों, तो हम उसके ग्रिप बिल्कुल भी नहीं काटते। ये जो इसमें व्यू मिरर लगाने लगे हैं ग्लास जो है, और इसके बाद इसको ग्रिप करके गाड़ी के साथ फिट करेंगे और आपको फिर फिट करके भी दिखाएंगे। ये जो ऊपर वाला प्लास्टिक का कवर है ये लगवाना कभी भी मत भूलिएगा, ये लाजमी लगवाया करें, क्योंकि इससे फिर डोर के अंदर से डस्ट नहीं जाती। और बाज़ टाइम जब गाड़ी स्पीड में होती है तो हवा की बड़ी तेज़ आवाज़ आती है, तो ये लाजमी लगवाया करें जब भी साइड मिरर फिट करवाएं, तो लगवाना कभी भी ना भूलिएगा। साइड मिरर हमने फिट कर दिया और ये ओपन फोल्ड किया तो ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल अफ्रीदी ऑटो जापान कार साइड मिरर को सब्सक्राइब करें और हमें अपनी फीडबैक